अस्सलाम वालेकुम। आज की ये वीडियो कफ़ की हिस्ट्री के बारे में है कि जब आपके पास कोई पेशेंट ये कंप्लेन करता है कि डॉक्टर साहब मुझे खांसी होती है, तो आपने किस तरह से उस पेशेंट को लेके चलना है। ये स्पेशल डॉक्टर्स के लिए ये वीडियो बनाई जा रही है। आपने ऑनसेट पूछना है कि वेदर इट इज़ सडन और प्रोग्रेसिव, फिर आपने फ्रीक्वेंसी पूछनी है, आपने ड्यूरेशन पूछना है, आपने साथ में उसकी प्रोग्रेशन के वेदर इट इज़ गेटिंग वर्स और बेटर, कि वक्त के साथ साथ ये इसकी शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है या ये बेटर हो रही है। और इसके बाद आपने इसके एग्रावेटिंग फैक्टर पूछनी है कि कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनसे एग्रावेट हो जाती है, लाइक डस्ट वगैरह या इस तरह से। साथ में आपने रिलीविंग फैक्टर पूछनी है कि कोई ऐसी पेशेंट से पूछना है कि आपने नोट किया हो कि कोई इसके रिलीविंग फैक्टर्स भी हों, जैसे इसकी जो है फ्रीक्वेंसी में कमी आती हो। जो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट कफ़ की हिस्ट्री लेते हुए है वो है जी प्रोडक्टिव कफ़ के बारे में पूछना कि वेदर कफ़ इज़ प्रोडक्टिव और नॉट। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि सारे डायग्नोसिस फिर हमने आगे इसी की बेस पे ही बनने हैं। लाइक अगर कफ़ नॉन प्रोडक्टिव है तो फिर आपने क्या पूछना है, तो इस बारे में अब मैं आपको बताना चाहता हूँ। अगर पेशेंट आपको कहता है कि डॉक्टर साहब कफ़ जो है ना वो नॉन प्रोडक्टिव है, इफ़ द कफ़ इज़ नॉन प्रोडक्टिव, तो फिर आपने आगे कैसे फर्दर कैसे प्रोसीड करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात फिर आपने रूल आउट करने हैं जो 2-4 डिफरेंशियल डायग्नोसिस हैं। एस्थमा, तो एस्थमा के लिए आपने पूछना है कि क्या ये एक्सरसाइज के साथ एग्रेवेट तो नहीं हो जाती, वेदर के साथ इसकी एसोसिएशन तो नहीं है, लाइक जैसे सीजनल एलर्जी होती है उसके साथ इसकी कोई एसोसिएशन आपने पेशेंट से पूछनी है। और साथ में आप विस्लिंग साउंड वगैरह के बारे में भी जो है वो देख सकते हैं। अगर ब्रोंकाइटिस को आपने रूल आउट करना है तो उसके लिए आपने स्मोकिंग की हिस्ट्री लेनी है कि पेशेंट स्मोकर है या नहीं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अगर वो स्मोकर है तो आप इसको ब्रोंकाइटिस की तरफ लेके जा सकते हैं। फिर इसमें और चीज़ें भी है कि उस फ्रिक्वेंसी कितनी है या कितने अर्सा से वो कफ़ है। अगर आपने कोल्ड और फ्लू को रूल आउट करना है तो उसके लिए आपने लुक एट द प्रोग्रेशन एंड द पोस्ट नेजल ड्रिप। ठीक है, अगर आपने ड्रग्स हिस्ट्री को ड्रग हिस्ट्री भी बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ पेशेंट जो हैं वो ड्रग्स ले रहे होते हैं, लाइक एस इनहिबिटर ले रहे होते हैं, तो उनका जो साइड इफ़ेक्ट है वो कफ़ होता है। तो अक्सर लोगों में इस वजह से भी खांसी जो है वो आ रही होती है, क्योंकि वो एस इनहिबिटर्स ले रहे होते हैं। तो आपने मेडिकेशन हिस्ट्री भी ज़रूर लेनी है कि आप कोई दवाई तो नहीं इस्तेमाल कर रहे, आप कोई मेडिसिन तो नहीं ले रहे, तो ये आपने उस पेशेंट से ज़रूर पूछना है। इसके बाद आपने गर्ड को भी रूल आउट करना है। गर्ड के ऊपर मेरी वीडियो मौजूद है, मैं लिंक नीचे दे दूँगा। गर्ड में भी आपने क्या पूछना है, चेंज इन द टेस्ट पूछना है कि आपका कोई जायका तो मुंह का ख़राब नहीं है, कोई बर्निंग सेंसेशन तो नहीं हो रही, कोई सोर थ्रोट तो नहीं है, सोर टेस्ट तो नहीं है। ठीक है, मतलब मुंह का जायका कड़वा तो नहीं रहता। ठीक है, तो इस तरह से मोस्ट कॉमनली ये नाइट पे ये सिम्टम्स आती हैं, तो आपने गर्ड को भी रूल आउट कर देना है, इस वजह से भी खांसी आ रही होती है। देन द इम्पॉर्टेंट थिंग इज़, अगर आप ज़्यादा कोई एग्रेसिव डायग्नोसिस की तरफ ज़्यादा जाते हैं, फिब्रोसिस वगैरह, तो उसमें आपने पूछना ये है कि वो हिस्ट्री लेनी है कि वर्किंग इन एरियाज़ देयर इज़ ए लॉट ऑफ डस्ट माइट्स, या हिस्ट्री ऑफ कोई रेडियोथेरेपी हो या कीमोथेरेपी की हिस्ट्री हो, तो वो भी आप इसमें पूछ सकते हैं। तो ये जो 4-5 बातें मैंने आप लोगों को बताई हैं, ये अगर कफ़ नॉन प्रोडक्टिव है तो ये उस चीज़ के लिए। तो दोबारा मैं इसको रिपीट कर देता हूँ। इफ़ द कफ़ इज़ नॉन प्रोडक्टिव दैन यू हैव टू रूल आउट एस्थमा, ब्रोंकाइटिस, ड्रग्स हिस्ट्री एंड द गर्ड एंड द फिब्रोसिस। अब हम बात करते हैं अगर कफ़ प्रोडक्टिव है और साथ में उसके ब्लड आ रहा है। अगर पेशेंट आपको आके कहता है कि डॉक्टर साहब प्रोडक्टिव कफ़ के साथ ब्लड है, तो फिर आपने क्या चीज़ें देखनी है। सबसे पहले फिर आपने टीबी रखना है। ठीक है, अब टीबी के बारे में आपने ये पूछना है कि इसमें कफ़ क्रोनिक है या माइल्ड है, साथ में एनी हिस्ट्री ऑफ कंटेक्ट विद द पीपल। अगर आपने पूछना है कि आप में कि आपके घर में तो किसी को टीबी नहीं है, या आपके इसमें हिस्ट्री में आप और चीज़ें भी पूछ सकते हैं, लाइक नाइट स्वेट्स वगैरह तो नहीं आते, पसीने वगैरह, या वज़न में कमी वगैरह का आपने वेट लॉस का पूछना है, क्योंकि ये 2-4 बातें आप हिस्ट्री में ज़रूर पूछ सकते हैं। फिर आपने उसको सपोर्टम कल्चर वगैरह के लिए भी। फिर आपने अगर ब्रोंकाइटिस को रूल आउट करना है, क्योंकि ब्रोंकाइटिस में भी प्रोडक्टिव कफ़ आती है, इसमें भी हिस्ट्री ऑफ स्मोकिंग होती है। ठीक है, और साथ में आप मरीज़ आके कहेगा सर कोपियस अमाउंट ऑफ जो है ना वो जो सपोर्ट टाइम है वो प्रोड्यूस हो रहा होता है। ठीक है, फिर अगर आपने कैंसर को रूल आउट करना है, क्योंकि उसमें भी ब्लड आ रहा होता है प्रोडक्टिव कफ़ के साथ, तो उसमें फिर आपने वही स्मोकिंग के साथ आपने वेट लॉस की हिस्ट्री पूछनी है, तो भूख वगैरह भी नहीं लगती या वेट लॉस ज़्यादा हो गया, तो इस तरह से आप कैंसर को भी रख सकते हैं।
ये मैं आपको 3 डायग्नोसिस मैंने बताए हैं इफ़ प्रोडक्टिव विद ब्लड। अब मैं बात करने जा रहा हूँ इफ़ प्रोडक्टिव विदाउट ब्लड। तो उसमें सबसे पहले आपने कम्युनिटी एक्वायर्ड निमोनिया, जिसे हम कैप कहते हैं, उसको रखना है। ठीक है, निमोनिया। तो निमोनिया में आपको सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि वो पेशेंट आपको बताएगा बुखार, फीवर की हिस्ट्री होती है, एक्सपोजर होता है उसका ऐसे लोगों के साथ जो कॉन्टैक्ट रहता है, जैसे कम्युनिटी पीपल होते हैं, तो उसमें फ़ीवर की हिस्ट्री तो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। ठीक हो गया। फिर आपने अगर COPD को रूल आउट करना है तो फिर अगेन उसमें स्मोकिंग या SOB या एबनॉर्मल साउंड, जब आप उसको जब ब्रीदिंग या आप ये स्ट्रेस से भी आप सुन सकते हैं, उनकी जो ब्रीदिंग पैटर्न है वो भी आप देख सकते हैं। साथ में फिर अगर पेशेंट को बाज़ दफ़ा CCF के पेशेंट जो होते हैं कंजस्टिव कार्डियक फेलियर के, उनमें भी SOB हो रही होती है। ठीक है, लेकिन वो साथ में आपको ये बताएंगे कि डॉक्टर साहब ये अगर मैं पीछे कोई तकिया वगैरह रखूँ, पिलो रखूँ, तो उससे मेरी जो है वो बेटर हो जाती है, मतलब फॉरवर्ड पेशेंट जैसे वो बैठता है। तो साथ में फिर आपने देखना है एस्पिरेशन के लिए भी देख सकते हैं, जैसे ये जैसे स्ट्रोक के पेशेंट होते हैं, उनमें एस्पिरेशन जो है एस्पिरेट कर जाते हैं, तो उस वजह से भी उनको खांसी वगैरह आ रही होती है, तो ये एस्पिरेशन निमोनिया इन अदर सेंस कह सकते हैं। वर्कअप क्या करवाना है आपने? वर्कअप के लिए आपने इफ़ देयर इज़ सपूटम प्लस फीवर, अगर सपूटम है और साथ में फ़ीवर है, सबसे पहले तो आप ना एक्सरे करवा लें, क्योंकि इजीली अवेलेबल है, फ़ौरन हो जाता है। साथ में आपने सपूटम माइक्रोस्कोपी के लिए भेज देना है या ग्राम स्टेनिंग के लिए। अगर पेशेंट साइनोज्ड है तो उसको आप एडमिशन कर सकते हैं, जैसे वो निमोनिया के पेशेंट, अगर वो उनका वो जो क्राइटेरिया वो मीट कर रहा है। ट्रीटमेंट में आपने उनको यही गाइड करना है कि इरिटेंट फैक्टर्स हैं उनको ख़त्म करना है, अवॉइड इरिटेंट फैक्टर। अगर कोल्ड से होती है, जैसे AC वगैरह चलाने से हो रही है, तो आपने उस इरिटेंट फैक्टर्स को दूर करना है। स्टीम इनहेलेशन आप एडवाइस कर सकते हैं। अगर कफ इज़ प्रोडक्टिव, आस्क द पेशेंट टू कफ इट आउट एंड क्लियर चेस्ट हिमसेल्फ, कि अगर उसको प्रोडक्टिव कफ होती है तो उसे कहें कि मैक्सिमम जितना वो खा सकता है, जो सपूटम है उसको जितना निकाल सकता है वो निकाल दे। ठीक है। साथ में आपने कफ की काज को ट्रीट करना है। अगर अस्थमा की वजह से है, अगर कोई इन्फेक्शन की वजह से है, या अगर ड्रग हिस्ट्री की वजह से है, तो फिर आपने वो चीज़ जो है वो रूल आउट करनी है। ठीक है। उन ड्रग्स को आपने डिसकंटिन्यू कर देना है जो कफ काज कर रही हूँ। ठीक है। साथ में आपने कोई कफ सिरप उसको एडवाइस कर देना है। सो दिस वाज ऑल अबाउट कफ। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपके तो कोई पैसे नहीं लगने हैं, लेकिन ये है कि हमें थोड़ा ये हो जाता है कि भाई वीडियो अगर हम बना रहे हैं तो लोगों तक पहुँच भी रही है। जज़ाकल्लाह, थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।